Lion. Lion is a wild animal. Tiger. Tiger is a wild animal and national animal too. Deer. Deer is a wild animal. ये तीनों जंगल में रहते हैं बट साथ में नहीं रह सकते क्योंकि इनमें से जो ताकतवर हैं वो कम ताकतवर को खाते हैं फूड चेन के जैसे। तो यहाँ पे लायन एंड टाइगर ताकतवर है जो डियर को खा जाता है, इसलिए डियर झुंड में रहना पसंद करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें वरना डिसलाइक करें।